ये दायरा फाउंडेशन के आने से इन सबको केले तकसीम किए जा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं। ये हम आज आए हुए हैं 10 सिटी, आप देख सकते हैं। यहाँ पर 700 खेमे हैं, आप देख सकते हैं। जो झोपड़ियाँ 700 हैं। और ये देख सकते हैं नंगे पैर बच्चे बैठे हुए हैं। ये नंगे पैर यहाँ पर बच्चे हैं। ये छोटे छोटे बच्चे, इनके लिए चप्पल के कपड़ों की हम आपसे अपील करते हैं। तमाम एनजीओ, तमाम फाउंडेशन से देख सकते हैं। यहाँ पर मेडिसिन की भी बहुत ज़्यादा कमी है। यहाँ पर बहुत से बच्चे बीमार भी हैं।